हिमाचल प्रदेश न्यू पेंशन स्कीम कर्मचारी एसोसिएशन की राज्य स्तरीय बैठक रविवार को जिला मंडी में आयोजित हुई। इस बैठक में प्रदेश भर के सभी एनपीएस जिला अध्यक्षों सहित कार्यकारिणी के सदस्यों ने भाग लिया। बैठक की अध्यक्षता प्रदेशाध्यक्ष प्रदीप ठाकुर ने की। प्रदीप ठाकुर ने बताया कि एनपीएस कर्मचारियों की अनदेखी सरकार बार बार कर रही है। मार्च महीने से एसोसिएशन लगातार न्यू पेंशन बहाली के लिए विरोध करती आ रही है। उम्मीद थी कि 15 अगस्त के कार्यक्रम में सीएम सभी कर्मचारियों के हित में फैसला सुनाएंगे, पर ऐसा नहीं हुआ। हालांकि सीएम ने हमारी पेंशन बहाली के लिए विचार करने की बात कही है। प्रदीप ठाकुर ने बताया कि विपक्ष में कुछ विधायकों ने हमारा मुद्दा विधानसभा में उठाया है, जिनका उन्होंने धन्यवाद किया। वहीं प्रदीप ठाकुर ने प्रदेश सरकार को चेताते हुए कहा कि अगर जल सरकार ने हमारे हित में फैसला नहीं सुनाया तो सभी एसोसिएशन के कर्मचारी आंदोलन करेंगे और इसकी पूरी जिम्मेदारी प्रदेश सरकार की होगी। मंडी से अश्वनी की रिपोर्ट। नमस्कार, मैं प्रदीप ठाकुर, अध्यक्ष नई पेंशन स्कीम कर्मचारी महासंघ हिमाचल प्रदेश। आज हमारी मंडी में नई पेंशन स्कीम कर्मचारी महासंघ की राज्य स्तरीय बैठक हुई और इस बैठक में हमारे सभी जिलाध्यक्ष, हमारे सभी राज्य कार्यकारिणी के सदस्य, सभी ब्लॉक अध्यक्षों ने भाग लिया। माननीय मुख्यमंत्री महोदय ने 15 अगस्त को कहा है कि वो जीसीसी की मीटिंग में पुरानी पेंशन बहाली के जरूर कोई ठोस कदम उठाएंगे। हम इंतज़ार कर रहे हैं कि कम से कम ये जीसीसी की मीटिंग का जो उन्होंने हमें आश्वासन दिया है, इसमें ज़रूर हमारे लिए कोई ना कोई कदम ज़रूर उठाए। अगर वो तब भी हमारे लिए जो है पुरानी पेंशन बहाली में जो आने वाले कर्मचारी हैं उनकी पेंशन के लिए कोई कदम नहीं उठाते तो आने वाला जो समय है उसके लिए हमने रणनीति बनाई है। इस आंदोलन को प्रदेश भर में हम तेज़ करने वाले हैं। हम ब्लॉक स्तर पर आंदोलन को तेज़ करेंगे, ब्लॉक स्तर पर हम धरने देंगे और जिला स्तर पर भी और राज्य स्तर पर भी जो हमारे भविष्य में धरने होने वाले हैं। और ये धरने जो है हिमाचल प्रदेश की कर्मचारी राजनीति में एक ऐतिहासिक धरने होंगे। धन्यवाद।